हेलो किड्स नमस्कार वेलकम टू लर्न मराठी लैंग्वेज आज अपन शिकना आहोत भविष्य काल फ्यूचर टेन्स तो चलो शुरू करते हैं मगर दोन सेशन मध्य अपन वर्तमान काल भूत काल बगित प्रेजेंट टेन्स और पास टेन्स राइट इस सेशन में हम देखेंगे भविष्य अपन आता शिकू भविष्य का भविष्य का रूपा वो जेवा एखादी क्रिया ही भविष्य घड़ना है तो अशा का भविष्य काल जो क्रियापद है उससे हमें ये समझ में आ आ रहा है कि ये अब भी हो नहीं रही है भूतकाल में भी हो नहीं होगी नहीं हुई नहीं है ये फ्यूचर में हो सकती है या फ्यूचर में होने वाली है तो उस काल को भविष्य काल ऐसे कहते हैं उदाहरणार्थ फॉर एग्जाम्पल तेजस सिनेमाला सिनेमा तो तेजस सिनेमा देखने जाएगा मीना शिक्षिका बनेल मीना टीचर बनेगी सलीम पिशवी तुझा करे दे सलीम पिशवी जो पिछवी मीन्स कापड़ी बैग कपड़े की बैग वो तुम्हारे पास देगा तो ये सब आगे फ्यूचर में होने वाले क्रिया के बारे में बता रहा है इसीलिए इसे भविष्य काळ कहते हैं वर्तमान काळ आणि भूतकाळ याप्रमाणेच भविष्य काळाचे सुद्धा चार उपप्रकार आहेत साधा भविष्य काळ अपूर्ण किंवा चालू भविष्य काळ पूर्ण भविष्य काळ आणि रीती भविष्य काळ चला तर आपण एक एक करून सगळे शिकूया साधा भविष्यकाळ जेव्हा एखादी क्रिया पुढे घडणार असेल असा बोध होतो अशावेळी साधा भविष्य काळ असतो तो आगे वो ॲक्शन होने वाली है फॉर एक्झाम्पल उद्या पाऊस पडेल कल बारिश होगी उद्या माझी परीक्षा संपेल कल मेरी एक्झाम खतम होगी मीना सिनेमाला जाईल मीना पिक्चर देखने जाएगी तो ये सिंपल भविष्य काल कि वो करेगी समथिंग विल हैपन टुमोरो चालू भविष्य तो हमने तो वर्तमान और भूतकाल में सीखा है अपूर्ण चालू मीन्स वो क्रिया हो रही है उसके लिए अपूर्ण चालू, चालू यूज़ करते हैं तो वैसे ही एखादी क्रिया ही भविष्य काला चालू कि नसेल तेव्हा त्याला अपूर्ण भविष्य काल म्हणतात सो भविष्य काल में कुछ तो क्रिया हो चालू रहेगी उसे अपूर्ण भविष्य काल हैं। वो क्रिया भविष्य काल में चालू रहेगी फॉर एग्जाम्पल तेजस आम्बा खात असेल। के वो कल शायद तेजस इस में आंबा आम खा रहा होगा। तेजस्वी गाने गात असेल तो परसों के दिन कुछ कोई प्रोग्राम में तेजस्वी इस टाइम में गाना गा रही होगी सीमा स्कूटर चालवत असेल के सो ये भविष्य काल में अपूर्ण होण्या एखादी क्रिया भविष्य काळातील असून ती पूर्ण झाल्याची जाणीव झालेली असते त्याला पूर्ण भविष्य काळ असे म्हणतात तो इसका मतलब ये है की फ्युचर में एक पर्टिक्युलर एक्शन कम्प्लीट हो गई है ये जब हमें पता चलेगा चलता है या हम बताने की आ, कोशिश करते हैं तो उसे पूर्ण भविष्य का कहते हैं उदाहरण रवि ने गाने गाए लिए असे। सो इसका मतलब ये हो गया कि आ, तीन दिन बाद इसी टाइम में रवि का गाना गा के कंप्लीट हुआ होगा राइट रवि ने गाना गाया होगा तीन दिन बाद तेजस ने अभ्यास केला असेल सो उद्या सुट्टी असेल असे। तो अगर आ, हम बोल रहे कि बच्चों ने आगे जाके पेपर कंप्लीट किया होगा तो इसके लिजे, लिजे, वो जब भविष्य में कंप्लीट किया हुआ क्रिया दिखाई जाती है उसे पूर्ण भविष्यका कहते हैं रीति भविष्य काल जेवा एखादी क्रिया भविष्य नील रीति कि चालू पूर्ण भविष्य जो हमने वर्तमान और भूतकाल में सीखा तो वैसे ही कि मीना रोज व्यायाम करीत वो कर नहीं रही है पर वो भविष्य में हर रोज व्यायाम एक्सरसाइज करेगी जसमीना दर रोज मंदिरा जो So, अभी वो मंदिर में नहीं जा रही है पर इन फ्यूचर शी विल गो टू अ टेम्पल पूजा नियमित जात शाड़े अभी वो नहीं जा रही है पर वो आगे फ्यूचर में डेली स्कूल जाएगी तो स्कूल भविष्य काल में जो डेली होने वाली जो रूटीन वाली क्रिया है उसे रीति भविष्य काल ऐसे मनता यह स्लाइड वर मैं वर्तमान भूत भविष्य ह्याचे चार उपप्रकार साधा अपूर्ण किंवा चालू पूर्ण आणि रीती ह्याचे एक्झाम्पल्स दिलेले आहे फॉर एक्झाम्पल साधा वर्तमान काळ मी आंबा खातो त्याचा साधा भूतकाळ मी आंबा खाल्ला त्याचा साधा भविष्य काळ मी आंबा खाईल सो so, ये जो टेबल uh, है वो आपको uh, उसके uh, बताएगा ओके okay? अपूर्ण किंवा चालू अभी अपूर्ण चालू वर्तमान काळामध्ये दीपाली अभ्यास करीत आहे अपूर्ण कर है है। चालू भूतकाळात दीपाली अभ्यास करीत होती अपूर्ण चालू काळामध्ये दीपाली अभ्यास करीत असे अपूर्ण का देखते है पूर्ण वर्तमान काळ मे तेजसने गाणे गायले आहे पूर्ण भूतकाळमध्ये तेजसने गाणे गायले होते पूर्ण भविष्य काजस ने गाने लेट्स गो टू रीति रीति मीन रूटीन रीति वर्तमान का सोहम रोज व्यायाम करतो। सोहम रोज व्यायाम करत असे। भविष्य काल सोहम रोज व्यायाम करत जाहिल। तो ये जो है, इसमें आपको डिफरेंसेस पता चलेंगे साधा अपूर्ण पूर्ण और रीति काल में अब हम नेक्स्ट सेशन में अपन ये जो वर्तमान भविष्य और भूतकाल है इसका हम अभ्यास करेंगे भाषा अभ्यास करेंगे और अलग अलग टाइप के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे सो स्टेट विद